All right, everybody. So let's start solving the worksheet now. ये questions मैंने आप लोगों को दिए थे. Let's check. Okay, PQRS is a parallelogram. So first of all, we should know that what a parallelogram is. कि हमें पता होना चाहिए कि parallelogram होता क्या है. ठीक है. What is a parallelogram? It is a tilted rectangle. It is what? टिल्टेड रेक्टेंगल. अच्छा जी, रेक्टेंगल का सबको पता है क्या होता है. दिस इज रेक्टेंगल एंड दिस इज पैरेललोग्राम. अंडरस्टूड एवरीबॉडी? एंड दिस इज पैरेललो ग्राफ. ओके, दे से दैट पी क्यू आर एस इज अ पैरेललोग्राम. ओके, सो लेट मी जस्ट जॉइन इट. पी टू क्यू एंड क्यू टू आर. ओके, एस इज मिसिंग. पी क्यू आर एस, एस इज मिसिंग. ओके, फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ एस. सो वी नो दिस ऑलरेडी अब्दुल्ला जावेद. The rectangle and parallelogram, they have equal opposite sides. Yes or no? Yes, sir. So if this side is equal to this one and this side is equal to this one, agree? So we know this, that this side is how much? Count the boxes. 1, 2, 3, 4, 5. There are 5 boxes. Yes or no? Yes, sir. And we know this already, that here the coordinate is 9 and 4. Yes or no? So it means that we have to go 5 towards left in order to make this a parallelogram. Yes or no? So 1, 2, 3, 4, and 5. So this is 4, 4. This is what? 4 and 4. So this is the coordinate for the S, because Haika, if I join this with R, and if I join this with P, it's a parallelogram. Get it, everybody? Yes, sir. Because this is 5 units. This is 5 units. Agree? Agree? Yes, sir. Okay, now they say that in part B, they say to find the coordinates of the midpoint of the PR. So I'm solving part B here in the box. So coordinate of P is -4 and 0, and coordinate of R is 9 and 4. So let's just name them x1, y1, x2, y2. Okay, Abdullah Javed, what is the formula for the midpoint? What is the formula for the midpoint? Sir, y2 minus y1 bracket. Beta, midpoint. Oh, midpoint, sir. Oh. Sir, y2 plus y1 divide by 2. No, x se start hota hai. x1 plus x2. X1 divide by, divide by 2, comma, y1 plus y2 divide by 2. बेटा midpoint है ना, तो point में x पहले होता है, y नहीं होता पहले. Yes. x1 is -4 plus 9 divide by 2, comma, y1 is 0 plus 4 divide by 2. -4 plus 9 is 5 by 2, yes or no? And 0 plus 4 is 4 and 4 divided by 2 is 2. So this is the answer. Ayana, samajh aayi beta? Ji sir. Ibad, assalamu alaikum, how are you? All right. So now it's part C. So part C, I'm going to solve it here. Yahan pe solve karte hain. Part C ko. Find the equation of the line RS. So RS की बात हो रही है, तो पहले R और S के कोऑर्डिनेट लिख देते हैं यहाँ पे.
आर का कोऑर्डिनेट है बेटा 9 4, एंड एस का कोऑर्डिनेट है हमने निकाला है ऊपर 4 और 4, ठीक है 4.4। चले जी इक्वेशन ऑफ द लाइन बता दें बेटा, व्हाट इज इक्वेशन ऑफ लाइन, एनीवन व्हाट इज इक्वेशन ऑफ लाइन, y equal to mx plus c, y is equals to mx plus c, okay Ayana what is m, ग्रेडियंट, ओके हमें m निकालना होता है और c निकालना होता है, तो m is ग्रेडियंट, ग्रेडियंट का फॉर्मूला बताएं बेटा, y2 minus y1 divided by x2 minus x1, so y2 minus y1 divided by x2 minus x1, okay और r और s दोनों मौजूद हैं, इनको नाम देने ऊपर x1 y1 x2 y2, फॉर्मूला में डालें 4 minus 4 and y2 minus y1, okay and x2 minus x1, so x2 is 4 minus 9, so 4 minus 4 is 0 and 0 divided by any number is 0, yes or no, yes or no, yes sir, okay so we can see that rs kya horizontal line hai, yes or no, yes sir, yes sir, so we know that horizontal lines have zero gradient, to zero aa gaya ji, acha now in order to find out c, finding c, okay Kabir, c is what, y intercept, yes sir, okay we know that r and s it's on the line, so let's find out c, so c ko find karne ke liye putting any point, putting r or s, so main put kar raha hu s ko which is 4 4, to y is equals to mx plus c hota hai, theek hai, to x ki value hai 4 aur y ki value hai 4, m ki value 0 hai hamare paas, to 4 is equals to 0 into 4 plus c, so c is equals to 4, तो c is equals to 4 आ गया, तो equation of the line आ गई हमारे पास, y is equals to 0 x plus 4 means y is equals to 4, easy, yes or no, और अब्दुल्ला जावेद इसको हम बगैर सॉल्व किए भी निकाल सकते थे, वो कैसे, वो ऐसे कि हम लोग rs हमें पता है कि horizontal line s gradient 0 है, हम इस लाइन को जरा एक्सटेंड करते हैं, तो देखो 4 से टच हो रही है कि नहीं, यस, तो हम यहां से निकाल लेते दैट दिस इज y इज इक्वल्स टू 4, हमने कल ये पढ़ा है कि यहां पे y इज इक्वल्स टू 4 लाइनें होती हैं, हॉरिजॉन्टल लाइनें और वर्टिकल लाइनें x एक्सिस होती हैं, याद है, हां सर, ओके नाउ दिस, ओके नाउ दिस इज फाइंड इक्वेशन ऑफ द लाइन qr, ओके qr नजर आ रही है, सर एक मिनट ज़ूम कर लें, ओके ज़ूम में ये हटा देता हूं, नजर आ रही है Q yes, to R ये लाइन है, yes or no? अब इसकी yes, कोई इक्वेशन ऑफ लाइन होगी, क्योंकि इसका, क्योंकि इसका, इसकी कोई इक्वेशन ऑफ लाइन होगी, बिकॉज ये इसका ग्रेडियंट पॉजिटिव आ रहा है, yes or no? Yes, तो हम लोग क्यू आर यहाँ पे फाइंड करते हैं, जरा Q का कोऑर्डिनेट बताएं बेटा, Q कोऑर्डिनेट इज 1 0, x1 and y0 है, और r का कोऑर्डिनेट है 9 4, ओके जी इक्वेशन ऑफ द लाइन आप, यस आपको पता है ये x1 y1 x2 y2, पहले ग्रेडियंट निकालो y2 minus y1 divided by x2 minus x1, 4 minus 0 divided by 9 minus 1, 4 minus 0 is 4 divided by 8 which is 1 by 2, ओके c निकालते हैं अभी, ठीक है That C क्या आ रहा है आपके पास, तो C is equals to question mark, दोनों में से कोई भी point equation of the line में put कर दें, you will get the answer, आपको एक answer मिल जाएगा, मैं 1 0 put कर रहा हूँ, putting Q, which is 1 0, so Y is equals to mx plus C, m की value आई है हमारे पास 1 by 2, okay, तो Q put करना है, तो Q में ये x है और ये y है, तो y की वैल्यू है 0, 1 by 2, और x की वैल्यू है हमारे पास 1 and is equals to c, तो 1 by 2 जब इधर आएगा
प्लस सी है, सॉरी, वन बाय टू इधर आएगा तो ये हो जाएगा माइनस वन बाय टू इज इक्वल टू सी। तो हमारे पास वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी में आंसर आ चुका है, एम की वैल्यू है वन बाय टू, तो हम लिखेंगे वाई इज इक्वल टू वन बाय टू एक्स और सी की वैल्यू है वन बाय टू, इज दिस क्लियर? लेकिन माइनस में, अगर हाई का, अगर बेटा मैं ये क्यू आर को एक्सटेंड कर लूँ तो क्या देखो ये -0.5 से हिट कर रही है लाइन की नहीं? सर एक दो क्वेश्चन रिपीट कर दें, आप क्या बोले आपने? यस बेटा ये फाइंड इक्वेशन ऑफ द लाइन क्यू आर फाइंड कर रहे थे, ठीक है? सर, ओके, क्यू आर फाइंड कर रहे थे, क्यू आर बेटा ये लाइन थी, ठीक है? क्यू के कोऑर्डिनेट हमने अलग-अलग लिख दिए, आर के कोऑर्डिनेट हमने अलग-अलग लिख दिए, ठीक है? हमें पता है इक्वेशन ऑफ द लाइन होती है वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, एम की वैल्यू आती है वाई टू माइनस वाई वन डिवाइड बाई एक्स टू माइनस एक्स वन से हमारे पास वन बाई टू आया था, ठीक है? अब इक्वेशन ऑफ द लाइन में सी फाइंड करना है और सी होता है हमारा वाई इंटरसेप्ट, तो सी फाइंड करने के लिए दोनों में से कोई पॉइंट भी आप लाइन के ऊपर पुट, लाइन के अंदर पुट कर दो, आपको सी मिल जाता है अलोंग विद द ग्रेडियंट, ठीक है? तो वी डिसाइडेड टू पुट क्यू पॉइंट व्हिच इज 10, क्यू में एक्स जो है वन है और वाई जो है जीरो है, एम की वैल्यू हमारे पास वन बाई टू ऑलरेडी आई है, तो वाई की जगह हमने जीरो लिखा, एम की जगह पे वन बाई टू लिखा, एक्स की जगह पे वन, तो ये वन मल्टीप्लाई बाय वन बाई टू इज वन बाई टू, वन बाई टू जब लेफ्ट पर आया तो माइनस वन बाई टू आ गया, ठीक है? ओके सर, तो जो हमारा वाई इंटरसेप्ट हो गया, देखिए ग्रेडियंट है वन बाय टू और वाई इंटरसेप्ट है यस माइनस वन बाय टू, गेट इट? यस सर, तो ये हो गया आपका क्वेश्चन कंप्लीट। अच्छा आखिर में लिखा है कैलकुलेट द एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम, जी किसी को एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम का फॉर्मूला आता है? नहीं आता तब भी बता दें। जी एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम इज बेस टाइम हाइट, क्या होती है बेटा? बेस टाइम हाइट। ओके जी, तो जरा यहाँ पे देख लें कि बेस क्या है और हाइट क्या है इस पैरेललोग्राम की। सो बेस इज 5 यूनिट्स, हमें पता है कि बेस इज 5 यूनिट्स और ये हमारी हाइट है ये वाली, समझ आई है अब्दुल्ला जावेद? यस बेटा ये पैरेललोग्राम इतना ऊंचा है, ठीक है, एंड द हाइट इज 4 यूनिट्स, हाउ मेनी? सर, सो हम लोग यहाँ पे लिख देंगे 5 टाइम्स 4 विच इज 20 यूनिट्स स्क्वायर, बिकॉज एरिया इज अ स्क्वायर क्वांटिटी। अब जितने आंसर्स हैं सब आंसर्स अपनी भी जगह पे लिखें। पार्ट ए का आंसर आया था हमारे पास एस के कोऑर्डिनेट्स हमने फाइंड करने थे विच वाज 4 4, तो एस की जगह पे लिख देंगे 4 4। ओके पार्ट बी का आंसर हमारे पास था 5 बाय 2 एंड 2, तो हम यहाँ पे लिख देंगे 5 बाय 2 एंड 2। पार्ट सी हमने सॉल्व किया है, ये पार्ट सी का आंसर आया है वाई इज इक्वल टू 4। पार्ट डी का आंसर आया है, पार्ट डी हमने ये सॉल्व किया हुआ, दिस इज पार्ट डी, ठीक है? पार्ट डी का आंसर हमारे पास आया है वाई इज इक्वल टू हाफ ऑफ एक्स माइनस वन बाई टू, वाई इज इक्वल टू हाफ ऑफ एक्स माइनस वन बाई टू, और यहाँ पर आया हुआ है 20 यूनिट स्क्वायर। देखें सारे आंसर्स हमने निकाल दिए हैं जी। किसी का कोई क्वेश्चन है कि नहीं बेटा, कोई ऐसा पॉइंट जो समझ ना आई हो? इबाद, कबीर, मारो, आयाना, हाइका, समझ आइए बच्चा? जी सर, ओके जरा हाइका क्वेश्चन रीड करना। सर, ये सेम यस क्वेश्चन। जी देखें जरा क्वेश्चन देखें और मुझे बताएं कि समझ आई है। यस ओके जरा तुम क्वेश्चन एक्सप्लेन करो। सर, पी क्यू आर एस इज अ पैरेललोग्राम। पी क्यू आर एस पैरेललोग्राम है। पी क्यू ओके और ठीक आर के कोऑर्डिनेट्स दिए हुए हैं, एस की हमने फाइंड करनी है। ऊपर है, मतलब हमें हमने देखा था पी और क्यू में कितना डिस्टेंस है, वो 5 यूनिट्स का डिस्टेंस था। दूसरी साइड से के हमने, आर और एस में भी इतना ही होगा, ठीक है? यस सर, तो हमने एस के कोऑर्डिनेट निकाल लिए, ठीक है। पार्ट बी एक्सप्लेन करो। सर फाइंड द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द मिड पॉइंट ऑफ द पी आर। पी आर के मिड पॉइंट हमने फाइंड करना है, कोऑर्डिनेट्स उसके। मिड पॉइंट का गिवन हम थे, ठीक फॉर्मूला लग जी मिड पॉइंट का हम है? फॉर्मूला लगाएंगे। उसका फॉर्मूला लगा के तो फिर पी और क्यू के, पी और आर के जो कोऑर्डिनेट्स हैं उसको हम एक्स वाई मार्क करके तो उससे हम अपना निकाल लेंगे कोऑर्डिनेट। ठीक हो गया बेटा, पार्ट सी पढ़ें। सर इसमें इक्वेशन ऑफ आर एस हमने फाइंड करनी है। इक्वेशन ऑफ आर एस फाइंड करने के लिए हमने वाई इक्वल टू एम एक्स प्लस सी वाला फॉर्मूला लगाया था, और ठीक उसके है, अंदर हमने आर और एस के कोऑर्डिनेट्स लेके उसको भी आर और एक्स और वाई से हमने मार्क कर लिया था।
और नहीं, फिर उस y इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी का फॉर्मूला लगाया था इक्वेशन ऑफ द लाइन के लिए, हमारे पास m और c होना चाहिए। m निकालने के लिए ओके ग्रेडियंट का फॉर्मूला लगाया, ग्रेडियंट जीरो आया, तो हमें पता है कि ऊपर लाइन हॉरिजॉन्टल थी इसीलिए उसका ग्रेडियंट ओके जीरो आया है। और वाई इंटरसेप्ट ओके निकालने के लिए हम लाइन के ऊपर कोई भी पॉइंट इक्वेशन ऑफ द लाइन में पुट करते हैं अलॉन्ग विद द ग्रेडियंट, सो वी गेट द वाई इंटरसेप्ट। गेट इट? यस सर चलें जी। कहता है जी फाइंड द मिड पॉइंट ऑफ द कोऑर्डिनेट ए बी। ओके जी, ये बाद ए और बी दो पॉइंट्स हैं बेटा नजर आ रहे हैं, इन दोनों के बेटा मिड पॉइंट को फाइंड आउट करना है। ठीक है, इन दोनों के मिड पॉइंट को फाइंड करना है। अब मिड पॉइंट यहाँ पर किधर होगा, तो मिड पॉइंट निकालने के लिए हमारे पास ए बी है, तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ पार्ट ए, ए के कोऑर्डिनेट है बेटा 1 2, और बी के कोऑर्डिनेट है मारो 4 6। मारो जरा मिड पॉइंट का फॉर्मूला बताना बेटा। आया ना, आप बता दें, मारो का माइक ऑन नहीं हो रहा। x1 plus x2 divided by 2 comma y1 plus y2 divided by 2 ओके अब्दुल्ला जावेद बेटा, ये फॉर्मूला याद हो गया ना, तो इसको नाम दे दो x1 y1, x2 y2। x1 is 1 plus 4 divided by 2 comma 2 plus 6 divided by 2, so 1 plus 4 is 5, so 5 divided by 2 comma 2 plus 6 is 8 divided by 2। इसका मतलब है 5 divided by 2 2.5 होता है, और 8 divided by 2 4 होता है, तो मतलब मिड पॉइंट 2.5 और 4 है, मतलब यहाँ पे जो पॉइंट है ना वो होगा 2.5 और 4। ठीक है जी, क्लियर हो गया। ओके, सर। कैलकुलेट कैलकुलेट द लेंथ ऑफ ए बी। ओके, लेंथ फॉर्मूला बताएं अब्दुल्ला जावेद। वो डिस्टेंस वाला जी, लेंथ फॉर्मूला डिस्टेंस वाले को भी बोलते हैं ना। रटे लगा रहे हो तुम मेरे साथ। डिस्टेंस जी, लेंथ फॉर्मूला बताएं क्या होता है। हिंट मिली है? वो y1 plus y1 minus y2 whole square plus x2 minus x1 whole square। ठीक है बेटा, मैं बार बार आपको कह रहा हूँ कोशिश करें फॉर्मूला याद करें, फॉर्मूलों के बगैर गेम नहीं बनती। अच्छा, तो लेंथ ऑफ ए बी x1 y1 हमने ऊपर मार्क कर चुके हैं ऑलरेडी मिड पॉइंट के लिए, तो खाली वैल्यूज को पुट करेंगे। तो y2 minus y1 है, तो y2 is 6 minus 2 whole square प्लस x2 is 4 minus 1 whole square, सो स्क्वायर रूट 4 square is 16 एंड 4 minus 1 is 3 square, तो 16 plus 9 is 25, तो स्क्वायर रूट 25 बेटा 5 units होता है कि नहीं। एंड डिस्टेंस कैन नॉट बी नेगेटिव, सो दैट इज द रीजन हम लोग -5 units नहीं लिख सकते, डिस्टेंस कभी भी नेगेटिव नहीं होता। ठीक है जी, पार्ट बी भी हो गया। कैलकुलेट द ग्रेडियंट ऑफ द लाइन ए बी, बस आसान हलवा क्वेश्चन है माना। एम इज इक्वल टू y2 minus y1 divided by x2 minus x1, तो ए बी की कहानी है, ए बी का पॉइंट हमारे पास ऑलरेडी ऊपर मौजूद है, हमने लिखे हुए हैं ऊपर बड़े बड़े, तो ए और बी का ग्रेडियंट जो है वो पॉजिटिव आएगा, हमें लाइन की शक्ल देख के लग रहा है, तो 6 minus 2 एंड दैट इज 4 minus 1, सो 6 minus 2 is 4, 4 divided by 3, सो 4 divided by 3 इज द आंसर फॉर द पार्ट सी। अब्दुल्ला जावेद बेटा समझ आई है? अयाना, मारो, हाइका, इबाद, कबीर, एहसन जावेद, यू केम लेट। ओके जी, फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन। ओके अब्दुल्ला जावेद, व्हाट इज इक्वेशन ऑफ द लाइन, फाइंड द इक्वेशन ऑफ द लाइन ए बी। इक्वेशन ऑफ द लाइन क्या होती है अब्दुल्ला जावेद? व्हाट इज वो एक जी वो क्या? वाई इज इक्वल टू mx plus c। ठीक है, तो इक्वेशन ऑफ लाइन ए बी निकालनी है, तो क्या ए बी का ग्रेडियंट है तुम्हारे पास? हमने फाइंड किया है ना 4 by 3 अभी, तो ये हो गया बेटा वाई इज इक्वल टू 4 by 3 x plus c। ओके, सी निकालने के लिए अब्दुल्ला जावेद क्या करूं? सर, उसी के लिए
सी निकालने के लिए सी वाई इंटरसेप्ट है, क्या करूं, ए बी का निकालना है। एक मिनट से बेटा लुक एट द लाइन, ए बी लाइन नजर आ रही है आपको? यस ठीक टू है पॉइंट फाइव फोर बेटा, वो तो मिड पॉइंट है, उसको छोड़ दें। ठीक है, ए बी जी लाइन नजर आ रही है, ए बी का ग्रेडियंट है, ए बी का सी निकालने के लिए या तो ए पुट करना पड़ेगा या तो बी पुट करना पड़ेगा इक्वेशन ऑफ द लाइन में। ठीक है, ओ हाँ यस हाँ जी, तो ए के कोऑर्डिनेट्स है 1 2, यही पुट कर लेते हैं हमारे, हमने यहाँ पे खाली 1 2 पुट करना है, 1 एंड वाई की जगह वन वाई की जगह पर, एक्स की जगह पर 1 और वाई की जगह पर 2। हाँ सो ये आ जाएगा बेटा 2 इज इक्वल टू 4/3 प्लस सी। बेटा 4/3 जब लेफ्ट साइड पे जाता है तो माइनस हो जाएगा, सो 2 - 4/3 इज इक्वल टू सी। डिनोमिनेटर को सेम करें, तो डिनोमिनेटर को सेम करने के लिए इसके नीचे 1 है, मल्टीप्लाई बाय 3, फिर 2 6, 6 - 4/3 व्हिच इज इक्वल टू 2/3। ठीक है, 2 - 4/3 किया तो 2/3 आ गया, तो इक्वेशन ऑफ द लाइन हमारे पास आ चुकी है, और ये था हमारा पार्ट डी। पार्ट डी का आंसर हम लोग डी की जगह पे लिखेंगे, तो ये आता है बेटा वाई इज इक्वल टू एम, एम की वैल्यू है 4/3, एक्स और सी की वैल्यू है +2/3। ठीक है बेटा, यस ओके। द ट्राइंगल ए बी सी हैज अ लाइन ऑफ सिमेट्री, एक्स इज इक्वल टू 4, फाइंड अ कोऑर्डिनेट ए ऑफ सी। अच्छा, एक्स इज इक्वल टू 4 जो है ना, ये उसकी लाइन ऑफ सिमेट्री है। क्या है बेटा, लाइन ऑफ सिमेट्रीज देखो यहाँ पे ये एक्स है ना 4, यस सर इसका मतलब है कि ये लाइन ऑफ सिमेट्री है एबीसी ट्राइंगल की। यस और नो? यस सर ओके, हाई का वी नो दैट दिस पॉइंट इज 4, यस और नो? यस सर वन टू फोर इट इज 3 यूनिट्स, यस और नो? यस सर इट मींस दैट द अदर हाफ ऑफ द ट्राइंगल इज दिस साइड, यस और नो? यस सर सो 1 2 4 इट्स 3 यूनिट, सो 4 + 3 is 7, 4 + 3 is what? सेवन सो हियर द कोऑर्डिनेट ऑफ सी वुड बी 7 एंड वाई होगा इसका भी 2, क्योंकि यहाँ पर 2 है। एग्री? यस सर सो दिस इज द अदर हाफ ऑफ दिस ट्राइंगल। ठीक है, सो सी इज 7 2, ये है हमारा पार्ट ई, 7 एंड 2। ये पार्ट एफ को भी छोड़ देते हैं, कॉस्ट। सर जी बेटा। सर मैंने एक क्वेश्चन पूछना, जो तेरे हमने इक्वेशन ऑफ द लाइन फाइंड किया है उसमें आप एक दफा ग्राफ दिखा देंगे? बिल्कुल, देख लें जी, इक्वेशन ऑफ द लाइन देख रही हैं आप, ए बी। यस सर इसमें मैंने ये पूछना था कि अगर ये ब्लू लाइन एक्सटेंडेड होती और ओरिजिन से क्रॉस कर रही होती तो तो हमारा जो फिर सी सी होता वो ऑरेंज, जीरो होता। सी 0 होता, ओके सर फिर हमें फाइंड करने की जरूरत नहीं थी ना, मैं नजर आ रहा था यहाँ पे ये लाइन एक्सटेंडेड ही नहीं है ना। अब मुझे नहीं ओके सर पता, आप जरा कैलकुलेटर में करके मुझे बताइए ये 4/3 क्या आता है, सॉरी 2/3। करके बताएं मुझे जरा, 2/3 व्हाट इज 2/3? सर 0.66 आपको लगता है कि 0 2 के दरमियान में यहाँ पे 1 होगा, यस सर तो ये 0.66 होगा। यस सर ऑलमोस्ट देखा है, ओके इसको कहते हैं सर कॉन्सेप्ट गेम। ठीक है, ओके सर हो गया बेटा, क्वेश्चन खत्म हो गया, क्वेश्चन 2 भी खत्म हो गया हमारा। क्वेश्चन 3 देखो बेटा, ये बात बेटा तुम्हारी आवाज मुझे नहीं आती, पता नहीं क्या मसला है यार। ऑलराइट अब्दुल्ला जावेद, पहला क्वेश्चन है ए बी सी, 3 कोऑर्डिनेट्स हैं, तीनों गिवन है, एरिया ऑफ द ट्राइंगल ए बी सी, ये ट्राइंगल का एरिया कोई बता सकता है? एरिया ऑफ द ट्राइंगल इज इक्वल टू व्हाट? अफरीन है भाई, एरिया ऑफ ट्राइंगल नहीं आता किसी को। एरिया ऑफ द ट्राइंगल इज 1/2 बेस इनटू हाइट। अब जिसको आ रहा है उसकी आवाज नहीं आ रही मुझे, 1/2 इनटू बेस इनटू हाइट। अच्छा जी, ये ट्राइंगल देखें, अब इस ट्राइंगल की बेस और हाइट निकालनी है, तो मैं अगर अपने आईपैड को कुछ इस तरीके से मोड़ लूं, सॉरी ये तो रोटेट ऑन हुआ है, ठीक है, तो एक मिनट, तो हम लोग यहाँ पे देख लेते हैं इस तरीके से कि फॉर एग्जांपल इफ दिस इज द बेस ऑफ द ट्राइंगल, ये मेरी बेस है, तो बेस मेरे पास कितनी आ रही है जरा देखें, यहाँ पे यहाँ पर है ये 1, तो 1 से 5, 4 तक 5 यूनिट्स हैं, दिस इज 5 यूनिट इज द बेस। ठीक है,
ओके सो हाइट ऑफ दिस ट्राइंगल यहाँ पर है, ये हाइट है, तो हाइट यहाँ से कितनी है, 4, 2, 0, -2, तो ये हो गया बेटा 6 यूनिट्स। अब्दुल्ला जावेद समझ आइए, सो 5 × 6/2, बेस इज 5 एंड दैट इज 6, 5 × 6 = 30, 30/2 इज 15, यस और नो? यस सर। ऑलराइट, द कोऑर्डिनेट्स ऑफ द पी सच दैट ए बी सी पी इज अ पैरेललोग्राम, ए बी सी एंड पी इज अ पैरेललोग्राम, ए बी सी एंड पी इज अ पैरेललोग्राम। जी पी कहाँ पे बनाएंगे, ए बी सी पी जो है ना ये पैरेललोग्राम है, और करें बेटा मैं जरा ये बाकी ये लाइनें मिटा देता हूँ, ये रिकॉर्डिंग में आया होगा, अच्छा बल्कि शेड चेंज कर देता हूँ। देखिए बेटा ए बी हाई का ए बी सी, इसका मतलब है पी कुछ इधर है, यस और नो? यस क्योंकि ये पैरेललोग्राम है, एग्री एग्री? यस सर। ओके हमें पी को फाइंड आउट करना है कि हमने पी कहाँ पे लगाना है, we need to find out p, a b c and p, hame parallelogram banana hai is shape ko, to a b c and p, we need to find out p, hame p ko find out karna hai, to iska matlab hai ki c to p bhi wahi distance hoga jo b to a hai, yes or no? yes sir। okay ji, to b to a nikalne ke liye hame ye pata hai ki hame is line ko isi position mein lagana hai, so इस लाइन को इस पोजीशन में लगाने के लिए इसको एक ट्रायंगल की मदद से अगर सॉल्व किया जाए तो ज्यादा आसान रह जाएगा, यस और नो एवरीबॉडी? एवरीबॉडी यस और नो? ट्रायंगल की मदद से किया जाए, क्योंकि पी लगाना है यहां पर कहीं पे लगाना है लेकिन ये नहीं पता कि कहां लगाना है, और उसकी स्लांटनेस भी ए बी जैसी होनी चाहिए, तब जाके वो हमारा पैरेललोग्राम बनेगा। Agree? Agree? Yes, sir. Okay. देखें जी हमें ये पता है कि B to C जाने के लिए और A to P जाने के लिए डिस्टेंस सेम होगा, एग्री? मैं जरा यहाँ पे बनाता हूँ ये जरा पैरेललोग्राम, ए बी बी सी एंड सी पी फॉर एग्जाम्पल, ओके ये ए बी सी पी एस एन, बेटा गौर करो, अब मुझे P लगाने के लिए अगर मुझे B टू C का रास्ता पता हो तो मुझे पता है कि A टू P भी उतना ही होगा बिकॉज ये पैरेललोग्राम है, एग्री? यस सर। जरा यहाँ पे ये जो ट्राइंगल बन रहा है ये B और C के दरमियान में, जरा देखो ये कितना बन रहा है, जरा ये जस्ट फॉर द सेक ऑफ अंडरस्टैंडिंग देख लो, तो ये बन रहा है बेटा यहाँ पर है कोऑर्डिनेट 1 और यहाँ पर है 6, तो ये 5 यूनिट है और यहाँ पर है 1, 2, 3, 4, 5, 6, ये 6 यूनिट है, इसका मतलब है 6 यूनिट्स टूवर्ड्स राइट और 5 अप ले लेते हैं, ठीक है? तो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, तो ये लगा दिया मैंने पी पॉइंट। अब जरा देखें जरा इनको ज्वाइन करके देखते हैं, देखते हैं वो शक्ल बनती है कि नहीं। जी क्या ये पैरेललोग्राम बन गया? यस सर। समझ आइए बेटा सबको? Yes. हाँ अब्दुल जावेद yes, समझ आइए बेटा, वैसे ही आगे वेक्टर के चैप्टर में ये भी आगे और भी अच्छी समझ आएगी, आगे वेक्टर्स आएगा ना। ओके कैलकुलेट द एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम, ओके एस एन एरिया ऑफ द पैरेललोग्राम होता है बेटा बेस इनटू हाइट, ठीक है? तो बेस ऑफ द पैरेललोग्राम हम लोग ले लेते हैं, फॉर एग्जाम्पल अपनी आपसे कोई भी बेस ले लेते हैं कि हमारी बेस जो है अब जरा एक चीज समझ डालें थोड़ी सी कि हमारे पास बेस ऑफ द पैरेललोग्राम जो है वो हमारे पास गिवन ही नहीं है क्योंकि बहुत टिल्टेड शेप, यस और नो? यस और नो? अगर इस पैरेललोग्राम की बेस हम लोग लेते हैं फॉर एग्जांपल ये बी सी लेते हैं, क्या लेते हैं बेटा? बी सी, ठीक है? अब बी सी अगर हम लोगों ने इसकी बेस ले ली तो हाइट हमें फाइंड आउट करने के लिए वो करना पड़ेगा, तो इसलिए आप लोगों को पहले बी सी फाइंड आउट करने के लिए डिस्टेंस फॉर्मूला लगाना पड़ेगा, ग्यारे?
yes or no? Yes. Yes, sir. ठीक है जी, तो फाइंड द एरिया, तो अगर हम लोग फॉर एग्जांपल जरा इसको थोड़ा सा गौर करते हैं कि ये बेस ऑफ द पैरेललोग्राम हमारी क्या आती है, तो बीसी निकालने के लिए हमारे पास ये नीचे ट्राइंगल बना हुआ है, तो आसान तरीके से कर लेते हैं, ये 5 है, ये 6 है, तो ये बीसी हो गया ना, बना के नहीं ट्राइंगल, तो एच स्क्वायर इज इक्वल टू 6 स्क्वायर प्लस 5 स्क्वायर, तो एच स्क्वायर इज इक्वल टू 36 प्लस 25, h square is equals to 36 plus 25 कितना आता है बेटा? 61 और 61 taking square root on both sides, so h is equals to what? Square root 61 क्या आता है बेटा? कैलकुलेटर में करके बताएं सर मुझे. Square root 61 7 point something आएगा. स्क्वायर रूट 61 क्या आता है बेटा? स्क्वायर रूट 61 स्क्वायर रूट 61 इक्वल्स, मेरे पास अभी कैलकुलेटर बेटा कोई और बता देना, 7 पॉइंट फॉर एग्जांपल 7.6 आता है, ठीक है, तो हाइट ऑफ दिस पैरेललोग्राम, तो इस पैरेललोग्राम की हाइट जो है वो हम लोग निकाल सकते हैं, हमने बीसी निकाला है तो बीसी से हमें हाइट निकालनी पड़ेगी कि बीसी से इस पैरेललोग्राम की हाइट कितनी आ रही है, तो वी कैन सी दैट कि हाइट ऑफ दिस पैरेललोग्राम इज 7.8 आ रहा है. ओके अब्दुल्ला जावेद, आपने बीसी को इस्तेमाल किया है, ठीक है, 7.81. ओके बट ठीक है, 7.8 ही ठीक है फिलहाल के लिए, ठीक है, तो बीसी आपने निकाल लिया, अब इसकी हाइट निकालनी है, तो दिस इज द हाइट, तो हाइट आपको मिल रही है 1, 2, 3, 4, 5 यूनिट्स, so multiply by 5, 7.8 multiply by 5, 7.8 multiply by 5, so the answer is 7.8 multiply by 5 कितना आता है बेटा? 39 आ रहा है, so 39 units. Okay, now it is given that the length of the BC is equals to k units. हम लोग BC तो निकाल चुके हैं, राइट एंड कॉस ऑफ बी सी ए, तो ये हम छोड़ देते हैं फिलहाल के लिए क्योंकि हमारे पास अभी ट्रिग्नोमेट्री हमने नहीं किया, लीव इट राइट नाउ, ठीक है, इज दिस क्लियर? अच्छा ये बी सी का ही मैंने आंसर गलत जगह पे लिखा जी, रीड द क्वेश्चन बच्चा, अब्दुल्ला जावेद प्लीज रीड द क्वेश्चन फॉर मी. Straight line passes through the points P bracket. Okay, one. Stop. This is a straight line. Agree? Yes. According to the definition, a straight line passes through the point 1, 2. Okay, एक point P है यहाँ पे 1, 2, and Q point है ये वाला. For example, ये हो गया 5 and -14. Find the coordinates of the midpoint. हमें इन दोनों का midpoint find करना है, तो midpoint का formula आएगा, तो कर सकते हैं ना? तो ये हो गया x1 y1, ये हो गया बेटा x2 y2, फॉर्मूले में डालो x1 प्लस x2 डिवाइड बाय 2 कॉमा y1 प्लस y2 डिवाइड बाय 2. बेटा जब मैं फॉर्मूला पढ़ा करूँ ना तो आप लोग साथ पढ़ा करो ताकि याद हो, तो 1 प्लस 5 डिवाइड बाय 2 कॉमा 2 प्लस इनटू -14 डिवाइड बाय 2, 1 प्लस 5 इज 6, 6 डिवाइड बाय 2, 2 माइनस 14 इज -12 डिवाइड बाय 2, 6 but divided by 2 is 3 and -12 divided by 2 is -6, so midpoint is 3 and -6. Find the gradient of the line PQ, so y2 minus y1 divided by x2 minus x1, so -14 -2 divided by x2 5 minus 1, so that is -16 divided by 4, which is -4, the gradient is -4. High ka samajh aayi? Yes sir. Okay, part C kehta hai beta, equation of the line hoti hai na, y is equals to mx plus c, m ki value mere paas already maujood hai, pq ke gradient main nikal chuka hu, so y is equals to -4x plus c,
ओके पी क्यू का इक्वेशन ऑफ द लाइन के लिए सी निकालना है तो पी या क्यू पुट कर दो, तो मैं कहता हूँ पुटिंग पी 1 एंड 2, सो एक्स की जगह पे 1 और वाई की जगह पे 2, तो 2 इज इक्वल टू -4 इंटू 1 प्लस सी, -4 इधर आएगा तो प्लस हो जाएगा, तो 2 प्लस 4 इज इक्वल टू सी, तो सी इज इक्वल टू 6, सो इक्वेशन ऑफ द लाइन हो गई वाई इज इक्वल टू एम एक्स प्लस सी, एम की वैल्यू है वाई इज इक्वल टू -4x और सी की वैल्यू है +6, तो वाई इज इक्वल टू -4x प्लस 6 इज द इक्वेशन ऑफ लाइन। जी बेटा समझ आई है सर सबको, यस और नो? यस सर। तो कोशिश करें कि इसके बाद के कुछ क्वेश्चन जो इस वर्कशीट में जरा खुद ट्राई करें, करवाऊंगा मैं सारे, लेकिन कोशिश करें कि बाकी क्वेश्चंस आप लोग खुद ट्राई करें। कल मैं यहाँ से स्टार्ट लूंगा, लेकिन मैं चाहता हूँ कि कुछ क्वेश्चंस आप लोग खुद स्टार्ट करें, ठीक है? इजी जी बच्चा, एनी क्वेश्चन?